الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين صدق الله العلي العظيم اس وقت اللہ رب العزت کا بڑا فضل اور اللہ کا احسان ہے ہمارا جو قرآن پاک کی اور احادیث مبارکہ اور اللہ کے نبی علیہ السلام کی سیرت طیبہ ان چیزوں کے عنوانات کے تعلق سے جو درس چل رہا ہے اس درس کے اندر اب تک ہم نے اور آپ نے اللہ کے نبی علیہ السلام کی مبارک زندگی کے شروع کے سال سنے جس میں اللہ نے آپ کو نبوت سے پہلے والی زندگی عطا فرمائی وہ 40 سال اور ان کے مکمل ہونے کے بعد پھر نبی بنے نبی بننے کے بعد 13 سال آپ مکہ میں اور رہے وہ بھی آپ کے سامنے آ گئے پھر اللہ کے نبی علیہ السلام مکہ سے مدینہ المنورہ تشریف لائے تو مدینہ المنورہ آنے کے بعد ابتدا کے شروع کے 3 سال کے جو واقعات ہیں وہ گزشتہ ہفتے تک ہمارے اور آپ کے الحمدللہ مکمل ہو چکے اب اس وقت میں آج جو ہمارے واقعات کی شروعات ہے اور جو آغاز ہے وہ سن 4 ہجری کے واقعات ہیں سن 4 ہجری کے واقعات ہیں جہاں سے آج کے ہمارے اس درس کا آغاز ہے اللہ رب العزت سے دعا فرمائے کہ اللہ تبارک و تعالی جس طرح ہم نے اور آپ نے عافیت کے ساتھ میں اتنا لمبا سلسلہ مکمل کیا ہے اللہ ہمیں آگے کا سلسلہ بھی اسی طرح عافیت کے ساتھ مکمل سننے اور سنانے اور عمل کی توفیق عطا فرمائے اب جو سن شروع ہوگا وہ ہے سن 4 ہجری جس کے واقعات اب ہمارے اور آپ کے شروع ہو رہے ہیں گزشتہ ہفتے تک سن 3 ہجری مکمل ہوا ہے یہ تو سن 4 ہجری کے واقعات ہیں اس میں ذرا ابتدائی باتیں کچھ پہلے ذہن نشین فرما لیں سب سے پہلی بات کہ عرب میں جو اس وقت کی حالت بنی ہوئی تھی عرب تو چونکہ ایک ملک ہے پھر اس میں مکہ میں حضور پہلے رہے پھر مدینہ میں آ گئے دو بڑی جنگیں ہو چکی ہیں بدر اور احد اس وقت کی جو کیفیت بنی ہوئی ہے سارا عرب چونکہ اکثر تو بت پرست ہیں وہاں پر بتوں کے پوجنے والے یہ سارے کے سارے اسلام کے دشمن یہ سب اسلام کے دشمن اور تمام قبیلے جتنے بھی عرب کے قبیلے تھے جو بت پرستی پہ قائم تھے وہ اسلام کی دشمنی کر رہے اور ان سب کی رہبری کرنے والے قریش مکہ یعنی خود اللہ کے نبی علیہ السلام کا خاندان وہ چونکہ خاندان جس سے اللہ کے نبی تھے
वो वहां भी जरा बड़ा खानदान माना जाता था, बड़े हजरात माने जाते थे। खाने काबा के मुतवल्ली भी इसी खानदान के अंदर होते थे, ये निजाम था वहां पर। तो जितने सारे अरब मुखालफत कर रहे हैं, उनमें सबसे ज्यादा मुखालफत तो खुद अल्लाह के नबी के खानदान ने, मक्का के कुरैश ने फरमाई। तो ये सारे हजरात मुखालफत में, और बड़ी जबरदस्त मुखालफत हो रही है। उसके अलावा ये जो काफिर थे, अच्छा इन्हीं में से मुसलमान भी हो रहे, जो अब तक जमात सहाबा की बनी है वो कोई अलग से नहीं आए हुए हैं, अक्सर तो इन्हीं में से अल्लाह ने जैसे तौफीक दी वो इस्लाम ले आए। उसके बाद सूरत हाल ये हो गई कि जो मक्का के काफिर थे, जब हर साल लोग बाकायदा हज करने के लिए मक्का आते, क्योंकि हज में बार बार बता चुका हूं कि ये जमाने जाहिलियत से चला आ रहा है, अलबत्ता तरीके गलत सलत थे उनके जो उन्होंने अपना रखे थे, लेकिन बहरहाल हज के नाम की इबादत वहां मौजूद थी अल्लाह के नबी के जमाने से पहले से हज नाम की इबादत हो रही है। मक्का के काफिर बाकायदा तौर पर जो कबीले आते हज करने इधर उधर से सारे लोग, उन्हें अल्लाह के नबी के खिलाफ उभारा करते थे, उन्हें जोश और जज्बा दिलाते, उनके अंदर हिम्मत पैदा किया करते थे वो सारे के सारे हजरात जो मक्का के कुफार थे अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के खिलाफ। और जो मुखालफत कर रहे हैं अल्लाह के नबी की, वजह भी जाहिर है, बुनियादी दो वजह थी जिसकी वजह से मक्का के कुफार भी हुजूर की बड़ी जबरदस्त मुखालफत करते थे। पहली वजह अकीदा और दूसरी वजह रोजी रोटी। अकीदे का मामला ये था कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने उनके उन सारे खुदाओं को झूठा करार दे दिया था जिनको वो आज तक सब कुछ समझते आए थे। अल्लाह का इनकार नहीं करते थे, लेकिन अल्लाह के अलावा जिन और खुदाओं को उन्होंने अपना खुदा माना हुआ था, अल्लाह के नबी ने उन सब का इनकार करवा दिया। तो इस बुनियाद पे आपकी मुखालफत हुई है, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की जबरदस्त अंदाजों में मुखालफत, इसी वजह से कि हमारे खुदाओं को बुरा कह दिया, गलत कह दिया। दूसरी वजह जो थी वो ये थी बुनियादी तौर पर कि इनका जो अहले अरब का उस वक्त तक कमाने का बड़ा जरिया था वो क्या था, ये सबसे ज्यादा अगर महारत रखते थे तो लूट मार में। कबीले जा रहे हैं कहीं पर, काफले जा रहे हैं, रास्ते में उस काफले को लूट लिया और फिर उसका माल सारा हथिया के बैठ गए, ये इनका एक मेन सोर्स था आमदनी का, जहां से इनकी आमदनी होती थी। इस्लाम जाहिर सी बात है इन सब चीजों के खिलाफ था, इनके जहनों के अंदर ये बात भी कहीं ना कहीं चलती थी कि अगर इस्लाम गालिब आ गया तो जो हमारा जरिया आमदनी है ना वो भी बंद हो जाएगा, क्योंकि ये लूटमार और ये काफिलों को लूटना और ये सारी चीजें ये सब बंद हो गई है इस्लाम के गालिब आने के बाद में। इस वजह से भी इन्होंने इस्लाम की मुखालफत की, क्योंकि आदमी जो है ना जब मामला पेट का आता है, जब मामला रोजी रोटी का आता है, तब वो बड़ा नाजुक मिजाज बन जाता है कि भाई हर चीज गवाह है लेकिन इस पे आ चाहे वो गवाह नहीं। इन्हें ये खतरा था कि कहीं ये चीज जाय ना हो जाए, मुखालफत जबरदस्त की है अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की। तो मैं ये समझा रहा हूं कि मक्का के अंदर भी और उधर मदीना में तो यहूद है ही, एक बड़ी जबरदस्त मुखालफत थी और जिसका जिक्र हमने मक्का के शुरू के 13 साल में सुना है, मुखालफतों का हाल क्या था, जिसके नतीजे हमने और आपने बार बार वाकियात सन 13 तक जो सुने उसमें बेशुमार मौजूद है, ये हालात थे। लेकिन अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम मक्कतुल मुकर्रमा से चले गए मदीना, और मदीना जाने के बाद
ईमान और कुफ्र का पहला मुकाबला हो गया बदर में, और बदर के अंदर जब आमना सामना हुआ है तो जो रिजल्ट हुआ है वो हम सब ने सुना कि बिल्कुल एक तरफा अल्लाह ने मुसलमानों को कामयाबी और फतह वहां पे अता फरमाई बदर के अंदर जो हालात हुए, उसकी वजह से जितने भी काफिर थे ना, जितने भी मुखालिफ थे और जो इधर उधर इक्के दुक्के थे मौजूद, वो सब दब गए बदर की फतह देख करके। जाहिर सी बात है, मेंटली प्रेशर पड़ता है आदमी के ऊपर कि हम किन से टक्कर लेने जा रहे हैं जिन्होंने कुफारे मक्का जैसी मुनज्जम फौज, हथियारों से लेस फौज और इतनी बड़ी तादाद के अंदर जो उनसे आई कई गुना ज्यादा फौज, उसे जब हरा दिया तो हमारा क्या मामला है। इसलिए जितने भी मुखालिफ थे वो खत्म नहीं हुए थे, अलबत्ता दब गए थे बदर की फतह के बाद। वो मुखालिफीन दबे हुए, अंदर अंदर है मुखालफत लेकिन दब सी गए। ये तमाम सूरत हाल होने के बाद फिर हो जाता है उहद, जंगे उहद। जंगे उहद के अंदर जो जाहिरी तौर पर मुसलमानों का नुकसान हुआ और लोगों ने ये कहा कि भाई मुसलमान को शिकस्त हो गई, तो अब जो मुखालफतें दबी हुई थी ना, जब देखा कि इनका पलड़ा कमजोर हो रहा है, अब उन्होंने भी दोबारा सर उठाना शुरू कर दिया। बहुत के बाद बदर के होने से मुखालफतें दबी थी और उहद के बाद दोबारा सर उठने शुरू हो गए। बदर का रिजल्ट ऐसा था कि उसके बाद किसी का सर उठाने की हिम्मत नहीं हुई थी, लेकिन उहद के बाद दोबारा से इधर उधर से आने लगे। यही तासीर है जो मैं कहा करता हूं कि आप दुश्मन जब हमारे सामने हो, दुश्मन से जब हमारी बात हो, खिताब हो, बंदा कुछ नहीं तो कम से कम उस पर रोब अपना बिठा दे। रोब का भी बहुत बड़ा फायदा होता है कि फिर वो कोई एक्शन लेने के मूड में नहीं बन पाता, नहीं ले पाता। अब आजकल जो ये मसला चल रहा है इसराइल और फिलिस्तीन का, इसके अंदर भी कुछ ऐसी सूरत हाल है। क्या इस वक्त में तमाम अरब ममालिक, जितने भी अरब ममालिक हैं और उसके अलावा जितने भी मुस्लिम ममालिक हैं, तकरीबन ये 57-58 मुल्क, ये सारे के सारे खुल करके फिलिस्तीन के सतरफ है जबान से, बिल्कुल ओपनली कहते हैं कि हाँ फिलिस्तीन सही है और इसराइल का मामला गलत है, अपनी जबान से ये बात कह रहे हैं। अल्लाह का शुक्र है कम से कम मुत्तफिक हुए सारे प्लेटफॉर्म पे, ये जुमला जबान से निकल रहा है, कहा भी जा रहा है। लेकिन क्या ये कहने ना काफी है? क्या खाली हमारा ये कह देना कि हम सारे फिलिस्तीन के साथ हैं, या खाली इससे काम हो जाएगा और उन्हें खाली मोहब्बतों से बंदा समझाता रहे कि नहीं भाई आपको ये हरकत नहीं करनी चाहिए, आपको ये तरीका नहीं इख्तियार करना चाहिए, आपका ये अंदाज नहीं होना चाहिए, खाली इतना कहने से काम चल जाएगा? यहां पे जरा समझने की बात ये है कि खाली इतने से काम चलने वाला नहीं है। बेशक हम मानते हैं कि आप लड़ने की सलाहियत में नहीं है, लेकिन कम से कम जो आप बात करें तो थोड़ा सख्त लहजे के साथ में बात हो, धमकी भरे अंदाज में बात हो। वो कोई इख्तियार करने को तैयार नहीं, वो अगर कुछ कहा भी जा रहा है तो बड़े नरम नरम अंदाज में, ऐसे से काम नहीं चलता जब तक आपका लहजा थोड़ा टाइट ना हो। जैसे एक बुजुर्ग के बारे में लिखा है, एक सांप जो था ना उनसे बैठ हो गया, एक सांप एक बुजुर्ग से बैठ हो गया। अब उसने कहा कि हजरत कोई नसीहत फरमाइए,
ये मिसाल समझाने के लिए, कभी आप मेरे से दलील मांगने लगे कि वो बैत हुआ तो फिर कैसे हुआ, हाथ उसने कैसे पकड़ा होगा, हाथ में हाथ कैसे दिया, ये जरा समझ ले। वो बैत हो गया, बैत होने के बाद जब वो उनके हाथ पर बैत हुआ, उन्होंने उसको एक नसीहत की कि देख भाई तुझे किसी को ना तकलीफ नहीं पहुंचानी, अजियत मत पहुंचा, तकलीफ का मामला ना हो। उसने कहा कि ठीक है मैं नहीं सताऊंगा किसी को, चला गया। कुछ दिन के बाद वो अपने हजरत की मजलिस में दोबारा आया, वापस आया। जब वापस आया तो आने के बाद उन हजरत ने देखा कि उसका जो सारा सर था ना जख्मी हो रहा है, सर पे जख्म ही जख्म है। उन्होंने पूछा कि भाई ये क्या है जख्म सर के ऊपर? कहने लगा कि आपने कहा था ना कि किसी को सताना नहीं है, अब मैंने डंक वंक मारना सब बंद कर दिया, तो अब नतीजा ये है कि मेरी खोपड़ी पे कौवे भी आके बैठ के चोंच मारते, अब मेरा ये हाल हो रहा है। सुधरा तो ऐसा सुधर गया, आपने देखा होगा भैंसों की खोपड़ी पे दिन भर कौवे बैठे रहते, क्योंकि वो बेचारी कुछ कर ही नहीं रही है। तो जो बंदा जरूरत से ज्यादा सीधा बनता है ना, लोग उसका पागल बना देते। सीधा बनना अच्छा है लेकिन बेवकूफ नहीं होना चाहिए आदमी को, तमीजदार होना जरूरी है लेकिन समझदार होना उससे ज्यादा जरूरी है। समझदार होना चाहिए उसके साथ तमीज सही है, और अगर बड़ा तमीजदार बंदा है लेकिन अकल नाम की चीज नहीं है तो ऐसे बंदे को तो वो कोई इधर को हांक देगा, कोई उधर को चला देगा, कुछ ये करा देगा, कोई कुछ करा देगा, यही होता रहता। उसने कहा कि जब से मैंने कुछ करना बंद किया तो ये कौवे भी मेरी खोपड़ी पे चोंच मार रहे, जख्मी हो गए। उन बुजुर्ग ने जवाब दिया कि बेटा मैंने तुझे जो कहा था ना वो काटने को मना किया था, डंक मारने को मना किया था, अपना फन उठा करके जरा लहरा दिया था, इसको मना नहीं किया, फन उठा बना और जरा एक बार फन को लहरा दिया था, ये मना नहीं। अगर इतना करेगा ना तब भी आधे दुश्मन दूर भागेंगे, बात समझ में आ गई ना। आजकल इसमें बड़ा खलत है, खलत मलत है मामला, कि हमें और आपको ये नहीं पता लगता कि खामोश रहने का मफहूम और मतलब क्या है। खामोश रहने का मतलब हमारे यहां समझते हैं जिसे चाहे गालियां दे दो, जिसे चाहे कुछ ही कर लो, इस बंदे के कान पे जू न रहेंगे, इसकी इज्जत पे कोई आंच ना आए, कोई फर्क ना पड़े, ये बंदा बड़ा अल्लाह वाला है, बहुत अच्छा आदमी है, ये अजीब और गरीब है। भाई अगर कोई इज्जत कर रहा है इज्जत महसूस होनी, बेइज्जती कर रहा है बेइज्जती महसूस होनी तो जरूरी है ना, फिर चाहे बंदा सब्र कर ले जाए वो एक अलग बात है, लेकिन एहसास तो होना चाहिए कि हमारे साथ हो गया रहा है। तो ये चीज बड़ी अहम है। अब मैं इस वाकिए के ऊपर जो ये मक्का के हालात बता रहा था उसमें मैंने ये दरमियान में फिलिस्तीन का मसला आपको पेश किया। इस वक्त में सारे ममालिक एक मुट्ठी होके कह रहे हैं फिलिस्तीन सही है, लेकिन आपके खालिद बड़ी मोहब्बत भरे अंदाज से ये कहने लगे फिलिस्तीन सही है, इससे क्या होने वाला है, इससे क्या हो जाएगा। हां ये बात हमें भी पता है कि आप एक्शन नहीं ले सकते। आज हमारे बहुत सारे मुसलमान भाई पूछ रहे हैं कि ये इस्लामी ममालिक उस पर हमला क्यों नहीं कर देते, ये 57-58 मुल्क कर क्या रहे, ये अटैक क्यों नहीं कर देते। मेरे भाई जरा वाकिफ रहिए जमाने के मामलात से और हालात से जो हमारे इर्द गिर्द चल रहे। ये ठीक है 57-58 ममालिक है लेकिन अटैक कौन करे,
आप एक तरफ से लिस्ट उठा के हालात पढ़ लीजिए, आपको अंदाजा लग जाएगा कि कौन है पोजीशन में अटैक करने की। भाई अटैक करने का मतलब क्या है कि दुनिया तो अजबाब से चलती है ना, अजबाब के नतीजे में कुछ तो टक्कर होनी चाहिए हमारी सामने वाले दुश्मन से, कुछ तो मुकाबला होना चाहिए, तब तो बंदा हाथ डालेगा, वरना तो अपने हाथ डालने का मतलब कि जो कुछ अपने पास है वो भी खत्म। कोई कहता है सऊदीया को चाहिए कर दे, मैं सऊदीया कहां से कर सकता है? आपको पता होना चाहिए सऊदी अरब के पास अपनी फौज ही नहीं है, सऊदी अरब के पास अपनी फौज कहां है? वो बेचारे वहां जो आप हरमैन शरीफैन में पुलिस वाले देखते हैं ना, वो तो उनके अपने वही के मकामी बंदे हल्के फुल्के से उन्हें ड्रेस ट्रेनिंग पे करा के और ड्रेस पहना के खड़ा कर दिया जाता है, वो सारा निजाम कंट्रोल कर रहे हैं, वरना फौज के नाम पे आर्मी के नाम पे तो कोई अलग से कोई बाकायदा तंजीम नहीं है। वहां अपने के लिए मसले हैं, वो दूसरों के ऊपर क्या करके कौन क्या कर लेगा। ये बातें जरा जहन में रहनी चाहिए हमें। आलम इस्लाम का जो इस वक्त में नक्शा चल रहा है ना, ये बारीकियां हम वाकिफ होने चाहिए। मेरे से कई लोगों ने कहा कि आप इसको गलत समझते, मैंने कहा गलत या सही की बात नहीं है, मैं ना तो पहले उम्मीद करता था कि अटैक वाली पोजीशन में जाएंगे और ना मुझे अब लगता है कि ये जा सकते, क्योंकि कैफियत हमारे सामने। सऊदी का आपने सुना, और किससे आप उम्मीद? हमारे जो पड़ोसी मुल्क है उससे कुछ उम्मीद? जनाब अमेरिका का इतना कर्जा इस मुल्क पर है, इतना कर्जा है कि अगर इस पूरे मुल्क को बेच दिया जाए तब भी जाकर के सिर्फ 2/3 कर्जा अदा होगा, 1/3 फिर भी बाकी रह जाएगा। इतना कर्जा लेकर के बैठा है अमेरिका से, और जिससे आपने कर्जा लिया हो ना उसके सामने आप नजर नहीं उठा सकते, हमला तो करना बहुत दूरी की बात। भाई बात समझ रहे हैं नहीं मेरी? मैं ये मौके की मुनासबत से बातों की इसलिए मजाक कर रहा हूं कि एक मुसलमान होने की हैसियत से वाकिफ होना बड़ा जरूरी है। अब फिलहाल की सिचुएशन ये बनी हुई है, तो ये हम और आप गौर करें। आप कहेंगे भाई तुर्की है, इसे कुछ करना चाहिए, वो क्या कर लेगा? वहां के अगर आप हालात देखें, जो तैयब रजब अर्दुआन इस वक्त के वहां के सदर हैं, वो इलेक्शन के अंदर जीते तो रहे लेकिन कितने परसेंटेज से, आप उसका रेशियो उठा करके देखिए। अपोजिशन पार्टी 48%, तैयब रजब अर्दोगन 52%। पता क्या लगा, वहां की आधी के करीब आवाम इनके मुखालिफ है और इनका दिमाग वो वाला नहीं है जो इनका सदर साहब का देखेंगे। अटैक करने का मतलब ये थोड़ी है कि कोई पीएम खुद से जाके दहाई नदी से अटैक कर देगा। भाई पूरे मुल्क के अफराध, ये जो एमपी एमएलए ये सब मुंतखब होकर के जाते हैं, सबकी एक राय होती है, सबका एक मशवरा, उसके बाद कोई कदम ऐसा उठाया जाता है, कैसे उठा सकते हैं? वहां के तो बहुत बड़ा तबका ऐसा है, और जो इनके बिल मुकाबिल लड़ रहा था वो तो लड़ी इस बात पे रहा था कि मैं इसको पूरा तुर्की को मगरिब वाला लिबास पहना दूंगा, यानी अमेरिकन कल्चर पे चलाऊंगा इसे। उसकी सपोर्ट पे 48% वोट है, आप अंदाजा लगाएं मुल्क का क्या हाल है। ये मैं इसलिए बता रहा हूं ताकि समझना आसान हो हमें और आपको कि इस वक्त में आलमी इस्लाम की सिचुएशन क्या है, वो कैसे कर लेंगे। और अगर चलो करने का सोचे भी कि चलो कदम बढ़ाया जाए, तो करेंगे कैसे? हथियार चाहिए ना आपको, किसके पास है हथियार?
आज जो सबसे ज्यादा इस्लामी ममालिक के अंदर तरक्की याफ्ता फाइटर प्लेन है वो F-16 है। उसका नाम है F-16। खरीदे हुए वो भी इन्हीं लोगों से। लेकिन आज की जो जदीद टेक्नोलॉजी है, इनके पास तो F-16 नाम के जंगी तैयारे हैं और दूसरों के पास में जिनसे इनकी टक्कर है उनके पास में इस टाइम F-40 के ऊपर तैयारे निकल चुके हैं। यानी इतने अपडेट वर्जन उसके आ चुके हैं और इनके पास में अभी बहुत पीछे की चीजें मौजूद हैं। बंदा किस हिसाब से टक्कर लेने की हिम्मत कर सकता है, आप ये सोचे जरा। ये इसलिए बता रहा हूं कि आजकल हमारी मजलिसों में जब बंदा कोई बैठता है सबसे पहले ये टॉपिक के ये लोग क्यों नहीं कुछ करते, कर क्या सकते हैं। आप ये हालात देखें ना, ये सिचुएशन है उनकी अपनी मालियाती और ताकती एतबार से, और जो कुछ हथियार है वो लिए किससे, अमेरिका से खरीदे। और क्या कोई मुल्क आपको हथियार वैसे ही बेच देता है? एक मुआहदा होता है, एक वादा होता है, एक वादा एक एग्रीमेंट होता है पूरा। जिस मुल्क से आप खरीद रहे हो हथियार, क्या कोई हथियार उसी मुल्क के ऊपर ले जाकर के छोड़ोगे? आगे से फिर एक गोली भी नहीं मिलनी उनसे। और जंग का मतलब यानी फिर बड़ी मिकदार के अंदर हथियार चाहिए आपको, अपनी मैन्युफैक्चरिंग चाहिए, प्रोडक्शन अपना होना चाहिए, तब आप कर सकते। शुरू तो आपने कर दी, उन्होंने सप्लाई वो क्यों देंगे जब आप उन्हीं से लड़ रहे हो, वो क्यों देंगे? शुरू तो आपने कर दी, सप्लाई उधर से आपको मिल रही है। ये दो मुल्क सबसे ज्यादा हथियार के मामले में एक्सपोर्ट का काम करते, अमेरिका और फ्रांस, और दोनों इजराइल के साथ खड़े। अभी इंडिया ने भी बहुत सारे फाइटर प्लेन और जहाज फ्रांस से खरीदे, तो ये दो है और दोनों उसके साथ है। वो तो आपको एक चीज नहीं हवाले करने, फिर बंदा आगे किस चीज की बुनियाद पे मुकाबला करेगा? तो ये जो हमारी और आपकी सूरत हाल इस वक्त में आलमी सतह पे बनी हुई है ना, इसकी वजह से कोई कदम नहीं उठाया जा सकता। इसीलिए तमाम तर इस्लामी ममालिक सिर्फ इस बात की कोशिश में लगे कि किसी तरह बातचीत के जरिए इस मसले का हल निकाल लिया जाए। और मैं ये कहता हूं कि ये कोशिश भी उनकी काबिले मुबारकबाद है, ये कोशिश भी अच्छी है। कम से कम कर तो रहे हैं इतनी कोशिश, ना होने की बनिस्बत तो बेहतर है। आपके बस में वही बात है कि जितना है उतना कीजिए, आप इतनी कर सकते हैं, आप इतनी पूरी कोशिश लगाइए, और खैर अल्लाह का शुक्र है इसको कर रहे हैं। लेकिन वो इससे ज्यादा नहीं कर सकते, वजह यह है जो मैंने आपको सुनाई है। और जो आप एक दो लोगों के बारे में सुन रहे हैं कि लबनान से किसी ने अटैक कर दिया, हमास ने बेचारे ने थोड़ी बहुत जंग लड़ ली, ये तो कुछ भी नहीं है उनके मुकाबले में, क्योंकि ये बेचारे दो चार वहां पे छोटे से बम गिरा के उससे ज्यादा खुद आजमाइश के अंदर मुब्तला है। ये दुनियावी अस्बाब के दर्जे में जंग जीतने की कोई सूरत हाल नहीं है। हाँ, अल्लाह की कुदरत तो फिर बड़ी जबरदस्त है, फिर उस पे हमारी बहस नहीं, वो तो सबसे आगे। लेकिन जो अस्बाब दुनियावी है उसके नतीजे के अंदर इसका फिर कोई रिजल्ट ऐसे आने वाला नहीं जो जाहिरी अस्बाब दुनिया के, इल्ला ये कि अल्लाह ही कोई मौजिज़ा जाहिर करो। तो ये सूरत हाल है जिसकी वजह से हो ही नहीं सकता। और इस्लामी ममालिक के अलावा भी बहुत सारे ममालिक अभी ऐसे हैं जो अल्लाह का शुक्र है फिलिस्तीन की जानिब से बोल रहे हैं, खाली बोलना भी बड़ी हैसियत रखता है। शुरू में तो हमारे मुल्क का रवैया हमें समझ में नहीं आया था कि क्या मामला है क्या नहीं है, लेकिन अल्लाह का लाख शुक्र है अभी 5 दिन पहले हमारे पीएम साहब का भी बाकायदा ट्वीट आया, उन्होंने भी कहा कि नहीं भाई ये अब मामला गलत हो रहा है, इसराइल ये गलत कर रहा है। जब वो अस्पताल का मामला पेश आया उस पर उन्होंने भी पहली बार खुल करके कहा कि भाई
फिलिस्तीन इनके साथ में हमारी हमदर्दी है और ये लोग गलत कर रहे हैं इसराइल। और अल्लाह का शुक्र अभी दो दिन पहले हमारे यहां इंडिया से गाजियाबाद के फौजी हवाई अड्डे से बाकायदा तौर पर एक बड़ा फौजी जहाज पूरा का पूरा मिस्र के लिए रवाना किया गया, जिसके अंदर वहां वालों के लिए इमदाद का सामान मौजूद था, वो रवाना हुआ इंडिया से फिलिस्तीन के मजलूम मुसलमानों के लिए, हिंदुस्तान से भेजा गया, मिस्र पहुंचाई जा रही है सारी चीजें, फिर मिस्र से बॉर्डर के रास्ते ट्रकों के जरिए फिलिस्तीन के अंदर वो सारी मददें पहुंचेंगी जो इस वक्त में आलमी तौर पर वहां पे पहुंच रही है, सारी वो हवाई रास्ते से मिस्र और मिस्र से फिर फिलिस्तीन में, क्योंकि बॉर्डर दोनों का मिला हुआ है। तो ये भी बड़ी अच्छी बात लगी, चलो कम से कम हम इस स्टैंड के ऊपर तो आए और ये मामला क्लियर हुआ। और एक और बात हमारी नजरों के सामने से गुजरी, उससे भी बड़ा अच्छा लगा, इसराइली जो फौज है उसकी जो ड्रेसेस तैयार होती है वो सारी इंडिया में तैयार होती है, और एक ईसाई मालिक है उसका जो उस कंपनी को चलाता है, उस फोर्स की सारी ड्रेस सर से पैर तक जो वो लोग इस्तेमाल करते हैं वो सब इंडिया से बन के जाती है, और एक ईसाई उसका मालिक है हिंदुस्तान के अंदर। परसों उसने स्टेटमेंट दिया नो मोर, क्या मतलब, अब आज के बाद इसराइल की किसी फौजी के लिए कोई ड्रेस हम बना के नहीं देंगे, आगे अब कोई ऑर्डर उनका कबूल नहीं किया जाएगा क्योंकि वो फिलिस्तीन पे जुल्म कर रहे हैं। उन्होंने सारे उनके प्रोजेक्ट सारे ऑर्डर कैंसिल कर दिए, हिंदुस्तान की कंपनी है, ईसाई उसका मालिक है, और वो ये फैसला ले रहा है कि अब आज के बाद यहां से कोई चीज बन के उनके पास नहीं जाएगी, नुकसान हमारा होगा, यकीनन होगा इनका नुकसान, गवारा है, लेकिन हम जालिमों की मदद नहीं कर सकते किसी भी सूरत। तो बहरहाल कुछ अच्छी खबरें भी कुछ अच्छी बातें भी सामने आती हैं जिससे कुछ सुकून सभी मिलता है, और इस तरह के भी मिजाज वाले अभी कहीं ना कहीं पे मौजूद हैं। ये मैं इसलिए बता रहा हूं कि हमें और आपको वाकिफ रहना चाहिए कि किस सूरत हाल से हम और आप गुजर रहे हैं। आजकल हमारे सारे बयान के अंदर इस उनवान को बतौर खास रखा जाता है, क्योंकि मुसलमानों को अलग से टाइम नहीं है कि वो जाकर के इस बात की सही तहकीक करें कि अब क्या सूरत हाल है, अब क्या मामला चल रहा है, इसलिए हमें और आपको वाकिफ रहना जरूरी है। ये मैंने वो सवाल जो बड़ा गर्दिश करता है कि मुस्लिम ममालिक क्या कर रहे हैं, वो मैंने आपके सामने थोड़ा सा समझाने की कोशिश की कि ये वजह है, ये मामला है जिसकी वजह से कोई फौजी इमदाद का मामला नहीं बन पा। लेकिन कम से कम मेरा कहना यह है कि आप चले नहीं कर पा रहे हो और आप खाली बातचीत के जरिए हल निकालना चाह रहे हैं, लेकिन बातचीत का अंदाज कम से कम वो होना चाहिए जो उन बुजुर्ग ने उस साहब को नसीहत कि भाई जरा हुंकार मार दिया कर, ज्यादा गर्दन झुका के ना बैठा कर, तो जरा एक अंदाज होता है धमकी भरा, एक लहजा होता है, ज्यादा आजीजी अपने अंदर ना पैदा करके एक जरा तेज लहजे के अंदर बात की जाएगी तो अल्लाह ने चाहा फिर उसका असर ज्यादा पड़ेगा। बाहर बात क्या चल रही थी हमारी और आपकी, ये सारी सूरत हाल इस बात से आई कि मक्का और मदीना में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम बदर हुई काफिर दब गए, ओहद हुई फिर से जो छोटे छोटे थे ना इधर उधर दबे हुए वो भी दोबारा से जिंदा हो गए, अब हर एक को लगने लगा कि हम भी लड़ लेंगे हम भी लड़ लेंगे हम भी लड़ लेंगे, सबको दिमाग में आ गया, ओहद का नतीजा देख करके सबको उम्मीद हो गई कि शायद हम भी जाकर के मुकाबला कर सकते, सब को उम्मीद हो गई।
अब सबके पुर उम्मीद होने के बाद अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का जो निजाम था ना, ये सीआईडी वाला यानी खबरें पहुंचाने वाला, ये बड़ा मजबूत था। हुजूर के पास खबरें फौरन पहुंचती थी, अपने बंदे जो खबर वहां क्या चल रहा है वो सीधी खबर अल्लाह के नबी तक पहुंचाते थे। और ये रखना चाहिए, अच्छी चीज है। जाहिर सी बात है, बंदा दुश्मन की चाल से अगर वाकिफ नहीं है तो फिर उससे मुकाबला नहीं कर सकता। उसकी चाल को समझना सबसे जरूरी है। अल्लाह के नबी ने अपने आदमी, अब ये सारी तरफ जब ये उहद का रिजल्ट आया और जाहिरी तौर पे काफिरों को फतह मिली, तो अब जितने छोटे छोटे कबीले जिनमें इस्लाम की दुश्मनी भरी हुई थी वो भी जुड़ने शुरू हो गए कि यार हम भी तो मार सकते, हम भी जाके अटैक कर सकते, हम भी इन्हें खत्म कर सकते, तो क्यों ना हम भी ट्राई करें। अब हुजूर के पास ना खबरें आनी शुरू हुई कि वहां उस कबीले में माहौल बन रहा है, फुला आदमी माहौल बना रहा है, लोग उससे जुड़ते चले जा रहे हैं। अल्लाह के नबी को खबरें मिलनी शुरू हुई। अल्लाह के नबी ने कहा कि ये माहौल बनाएं, उससे पहले इनका माहौल खराब कर देना चाहिए। ये बना करके माहौल हम पे हमला करें, हमें तो खबर मिल गई ना, ये तैयारी कर रहे हैं। आप उनकी उनकी तैयारी पूरी होने से पहले उन पे हमला करो, ताकि उनकी जो जमानत है वो पहली तितर बितर हो जाए और हिम्मत ही ना हो मुकाबले की। और जाहिर सी बात है, ये कोई जुल्म नहीं है, ये एक स्ट्रेटजी है, ये जंग का एक तरीका है कि दुश्मन जब हम पे तैयारी कर रहे हैं तो ये तो बड़ी बेवकूफी की बात होगी ना कि उसे कहा जाए कि ठीक है आप जरा अच्छी सी तैयारी कीजिए, बढ़िया सी प्रैक्टिस कीजिए, फौज को मजबूत कीजिए, हमारे मुकाबले में आइए और फिर आकर के हम आपसे मुकाबला करेंगे। ये तो बेवकूफी हो जाएगी। जब बंदे को पता है कि ये मामला है तो फिर समझदार आदमी का काम है कि फिर उसको मुनज़्ज़म होने से पहले खत्म कर दे। और जाहिर से बात है, अगर ये काम किसी समझदार का है तो तमाम तर समझदारों में सबसे ज्यादा ज़हीन फहीम अगर कोई है तो सरवरे दो आलम जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने यही तरीका अपनाया। अब सुने कैसी कैसी खबरें आई और हुजूर ने कैसे उस पर रिएक्शन दिया, जरा वो नमूने सुने। मुहर्रम का महीना था और उसमें खबर मिली कि दो बंदे, एक का नाम है तुलैहा, क्या नाम, तुलैहा, और दूसरे का नाम है सलामा, क्या सलामा, ये भी आदमी है। तुलैहा और सलामा इन दो के बारे में आता है, इन्होंने अपनी कौम के अंदर गश्त करना शुरू किया। गश्त कर रहे हैं, ये गश्त कैसा हो रहा है, अब एक गश्त तो हमारे यहां होता है, एक गश्त इन्होंने किया। इन्होंने किस लिए किया, इन्होंने किया घर घर जाकर के हुजूर के खिलाफ भड़काना लोगों को शुरू किया और उनसे अपने आप का साथ देने के लिए कहा और जंग पे उभारना शुरू किया। तुलैहा और सलामा ने, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को खबर मिल गई कि अच्छा ये दोनों हरकतें कर रहे हैं। आपने अपने एक सहाबी को बुलाया, उनका नाम है अबू सलामा, ये मशहूर सहाबी है, आप बार बार नाम सुनते होंगे, हजरते अबू सलामा, क्या नाम, अबू सलामा, आपने इन्हें बुलाया और बुलाने के बाद में आप अलैहिस्सलाम ने इनको झंडा दिया, अबू सलामा के हाथ में झंडा दिया और 150 सहाबा को इनके साथ किया और फरमाया तुलैहा और सलामा जहां पे ये दोनों माहौल बना रहे हैं जरा तुम जाकर के इनका माहौल सेट करके आओ। 150 बंदों को रवाना फरमा दिया। अब ये गए और जाने के बाद में
इन्होंने वहां पे जाकर के हमला किया उस जगह पर। अब जब ये हमला हुआ ना, अभी तो वहां पे तैयारी शुरू हुई थी, उससे पहले ही वहां पे हमला हो गया। अब सब तितर बितर हो गए, सब भाग गए, इधर उधर निकल लिए। क्या बचा वहां पे? बकरियां, ऊंट, ये सारी चीजें छोड़ के खुद भाग गए। सामना किसी का किसी से नहीं हुआ, बकरियां और ऊंट थे। सहाबा ने कहा ये सारे इनके भगा के लेके चलो, ये ले चलो। वो सारे ऊंट बकरियों को लेकर के आ गए मदीनतुल मुनव्वरा। इसको बोला जाता है क्या? माले वनीमत। ये क्या कहलाएगा? माले वनीमत। ये जायज है। क्यों जायज है? आप जब हमारे खिलाफ हमें मिटाने के लिए तैयारियां कर रहे हो, जबकि हमने आपके साथ कुछ नहीं किया, तो जाहिर सी बात है अब माली एतबार से आपकी ताकत को कमजोर करना, कमर का तोड़ना, ये बिल्कुल सही अमल है। और इसीलिए इस माल को माले गनीमत कहा गया। ये ऊंट और बकरियां लेकर आ गए, फरमाया हुजूर बंदे तो मिले नहीं, ये ऊंट बकरियां मिले हैं, ये सारे हम ले आए, खाए पियेंगे सब और छुट्टी। वो माले गनीमत मिल गया, सामना किसी से नहीं हुआ। ये फितना शुरू हो रहा था, गश्त चल रहा था भी इनका, ये अपनी एक पूरी जमात तैयार कर रहे थे, वो शुरू ही में मामला ठप हो गया, खत्म, निमट गया इस अंदाज के अंदर। अब जो ये 150 बंदे गए, इन्हें आप क्या कहेंगे? एक होता है गजवा और एक होता है सरिया। क्या कहा जाएगा इसे? सरिया। गजवा नहीं कहेंगे। क्यों नहीं कहा जाएगा गजवा? क्योंकि इसमें हुजूर ने शिरकत नहीं फरमाई, आप अली सलाम नहीं गए, इसलिए सरिया कहा जाएगा। ये हो गया। उसके बाद एक दूसरा बंदा था, उसके दिमाग में खलल हो गया बेचारे के, उसका नाम है सुफियान इब्ने खालिद। इसका सुनिए मजे का वाकया। क्या नाम? सुफियान इब्ने खालिद। अब इस बंदे ने मेहनत करनी शुरू की, लोगों को जमा करना शुरू किया। इधर इसने मेहनत शुरू की, इधर हुजूर को खबर मिल गई कि अब जनाब सुफियान इब्ने खालिद ये मुसलमानों के खिलाफ लोगों को जमा कर रहे हैं। आपको खबर मिल गई। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को जैसे ही पता लगा, तो आपने मुहर्रम ही के महीने में हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उनैस रज़ियल्लाहु अन्हु को रवाना फरमा दिया सुफियान इब्ने खालिद के इलाके में कि जाओ अब तुम जाकर के मुकाबला करो। कौन सा भी? अब्दुल्लाह इब्ने उनैस, ये रवाना कर दिए गए। और हुजूर के खिलाफ माहौल कौन बना रहा था? उसका नाम सब बोलिए सुफियान इब्ने खालिद। वो कर रहा था हरकत, अल्लाह के नबी ने यहां से अब्दुल्लाह इब्ने उनैस को भेज दिया। अब सुनेंगे क्या वाकया बताते, अजीब व गरीब। कहते हैं कि जब मैं वहां पे पहुंचा तो एक वादी है, उस वादी का नाम है ओराना, वादी ओराना। तो कहते हैं कि मैं वहां पे पहुंचा तो मैंने देखा, अब्दुल्लाह इब्ने उनैस कह रहे हैं, मैंने देखा कि ये जो था ना सुफियान इब्ने खालिद वहीं वादी में टहल रहा है, मेहनत में लगा हुआ है बेचारा, लोगों का ज़हन बना रहा है और बार बार उन्हें समझा रहे, हुजूर के खिलाफ उभार रहे, इधर नजर आ गए टहल रहे। अब ये उसके पास पहुंचे, उसने जाते ही फौरन पूछा कि भाई आप मुझे पहचाने हुए नहीं लग रहे, आप हैं कौन? अब्दुल्लाह इब्ने उनैस से। तो अब्दुल्लाह इब्ने उनैस ने ज्यादा डिटेल में नहीं बताया मैं मुसलमान हूं, ये हूं, वो हूं। अब इन्होंने चली जंगी चाल, इनकी चाल सुनिएगा। इन्होंने बस अपने कबीले का बता दिया कि उस शाह से मेरा ताल्लुक है, बस खत्म, इस्लाम वगैरह कुछ नहीं, ठीक है इतना बता दिया। आगे कहा आप आए क्यों हैं? सुफियान इब्ने खालिद ने अब्दुल्लाह इब्ने उनैस से पूछा आप आए क्यों हैं? तो इन्होंने जवाब दिया, कहने लगे कि सुना है कि तुम हुजूर के खिलाफ वो जो मदीना में नबी आए हैं
उनके खिलाफ तुम एक टीम तैयार कर रहे हो और जो उन पे जाके अटैक करेगी और उन्हें खत्म करेगी, तो वो चौंका सुफियान इब्ने कालिब, तो फिर तुम्हें क्या मतलब? ये बोले फौरन अब्दुल्ला इब्ने उनैस के मैं भी तो उसी टीम में शामिल होने आया हूं, मेरा भी नाम लिख लो। अब्दुल्लाह इब्ने उनैस ने फरमाया भाई मैं भी उसी में शामिल होने आया हूं, मेरा भी नाम उसी में दर्ज कर लो। उसने कहा अच्छा बड़े तुम तो मुखलिस लग रहे हो, इतनी दूर से इतना जनाबी आदमी और इसमें जमात में शामिल होने के लिए आ गए। उसने कहा हाँ भाई मसला ही ऐसा है भाई, सारा इन्होंने हमारे मजहब का हुलिया बिगाड़ दिया और हमारे बुतों का तो इन्होंने नाश कर दिया और ये है और वो है, दुनिया भर की बातें इन्होंने वहां पर उससे की। अब्दुल्ला इब्ने उनैस, यहां पर एक बात याद रखना कि जंग के मौके के ऊपर इस तरह की बातों की गुंजाइश, जाहिर से बात है उसे क्लियर बता दे कि मैं तुझे छेदने आया हूं, मैं तुझे मारने आया हूं, तो वो तो फिर क्या होता इनका बड़ा मसला बन जाता। इन्होंने ये जरा बात को घुमा के बात की ताकि बात ज्यादा क्लियर ना हो उसको, वो बड़ा खुश हुआ। उसने कहा आओ मेरे साथ टहलो, मैं तुम्हें दिखाऊं मैंने कितने बंदे तैयार कर लिए और मैं कैसा गजब का हमला करूंगा कि इस बार ये नबी मेरे हाथ से नहीं बच सकते। ये दिल में सोच रहे पहले तो तू बच मेरे हाथ से, मौका तो मिल रहे हो, साथ में टहल रहे हैं, वो टहला रहे चहल कदमी चल रही है। फिर कहने लगा, थोड़ी देर तक टहलता हुआ कहने लगा भाई तुम्हारी बातें बड़ी अच्छी लग रही है मुझे, क्योंकि वो बढ़िया बढ़िया बातें कर रहे थे, तो कहने लगा तुम्हारी बातें बड़ी अच्छी लगी। बातें करते करते उसका जो अपना खास खेमा लगा हुआ था वहां तक पहुंच गया और अब वहां पे था सन्नाटा और कोई वहां पे मौजूद नहीं था। अब्दुल्ला इब्ने उनैस कहते मैं जहां पहुंचना था पहुंच गया, अब बस मेरा टारगेट था मौका मिले और मैं इसका काम खत्म करूं, क्योंकि जितना तकड़ा इसने फितना यहां फैलाया है अगर ये ना खत्म हुआ तो फिर बड़ा मसला हो जाएगा, इसका खत्म होना बड़ा जरूरी है। अब्दुल्लाह इब्ने उनैस कहते कि वो वहीं पे टहला, उसके बाद बैठा लेटा, इन्हें जैसे ही तन्हाई के अंदर मौका मिला ये गए करीब में और उसको खत्म कर दिया। किसने? अब्दुल्लाह इब्ने उनैस ने, सुफियान इब्ने खालिद ये मारा गया। अब मारने के बाद में जाए कहां? जाहिर सी बात है यहां से अगर निकलेंगे तो अभी थोड़ी देर में कोई इसका दरबारी आएगा देखेगा, तलाशी है यकीनन शुरू होनी। तो फरमाती कि मैं वहां से भागा और भाग करके वहां से एक पत्थरों की गार थी पहाड़ में, उसमें जाकर के छुप गए, वहां पे जाकर के रुक गए। अब ये बेचारे वहां पे गार के अंदर बैठे हुए, कह रहे जब उसके लोगों ने उसे देखा तो सारी तरफ फैल गए और तलाश करना शुरू किया कि कौन कत्ल करके भागा है। कहते गार तक वो आ भी गए जिस गार में मैं था, लेकिन अल्लाह ने बचा लिया, वाकिफ नहीं हो सके और महफूज रहे। उसके बाद कहते कि मैं वहां से निकला और निकलने के बाद भी क्या निजाम बनाया, रात में सफर करते थे और दिन में कहीं पत्थरों में छुप करके बैठे रहते, सारी रात सफर और दिन में कहीं पर छुप करके बैठना, क्योंकि वो चारों तरफ ढूंढ रहे थे। इस अंदाज के अंदर इनका मुआमला रहा और इसी तरह करते करके मदीनतुल मुनव्वरा अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुए। कितना वक्त लगा इस पूरी मुहिम में? लगातार 18 दिन हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उनैस के इस सफर में खर्च हुआ। 18 दिन तक वो बेचारे इसी जिद्दोजहद में लगे रहे। 5 मुहर्रम को निकले थे, 23 को ये वहां पर वापस आए हैं मदीनतुल मुनव्वरा, और जैसे ही मस्जिद नबवी में पहुंचे अल्लाह के नबी की नजर इनके चेहरे पे पड़ी, आपने फौरन कहा कि ये चेहरा कामयाब आदमी का चेहरा है,
ये बंदा कामयाब होकर के आ रहा है और फिर ये वहां पे पहुंचे और आने के बाद में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के पास बैठे। बैठने के बाद हुजूर ने जब ये कहा कि एक कामयाब चेहरा है, उस पर हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उनैस ने फौरन फरमाया कि हजरत कामयाबी का मेरा मामला नहीं, कामयाबी के असल हकदार और कामयाबी का सेहरा ये आपके सर पर है, असल तो आपकी कामयाबी। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उनैस ने, हुजूर बड़े खुश हुए और खुशी के आलम में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने अपना आसा जो हाथ में आपके डंडा रहता था वो इन्हें इनायत फरमा दिया कि लो ये रखो अपने पास में अपना आसा, हुजूर का अपना इस्तेमाल किया हुआ आसा इनके हवाले फरमा दिया। इनके बारे में आता है कि वो आसा सारी जिंदगी इनके पास रहा, कभी इसको अलग ना होने दिया और जब इनका आखिरी वक्त आया तो वसीयत की कि इस आसा को मेरे कफन में मेरी लाश के साथ में रख के दफन कर दिया जाए। अल्लाह के नबी की निस्बत की वजह से चुनाचे इसी तरह का मामला हुआ और वो वहां पे दफन हुए। ये है हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उनैस। तो ये एक वाकया पेश आया। यहां भी अगर आप देखें जैसे अभी हमने ऊपर सुना था, वहां भी इसी तरह का मामला था कि दुश्मन ने तैयारी शुरू की, मुसलमानों को पता लगा, अल्लाह के नबी ने पहले ही वहां पे जाकर के उसको रुकवा दिया। आप सारी जगहों पर देखना शुरुआत नहीं की जा रही है, लेकिन कोई अगर शुरू कर रहा है तो फिर इख्तिताम उसका अल्लाह के नबी फरमा रहे, स्टार्टिंग आप करो एंड इधर से हो रहा है, जवाब दिया जा रहा है। और ये जाहिर सी बात है ना कोई गलत अमल है और ना ही ये कोई जुल्म है। इस तरह के वाकियात रहे। उसके बाद मुहर्रम का महीना गुजरा, सफर का महीना शुरू हुआ, सन 4 हिजरी ये चल रहा है और अब एक बड़ा अजीब और गरीब वाकया पेश आ जाता है, बड़ा ही नाजुक वाकया उसके बाद पेश आ गया। क्या वाकया आया सुने जर। सफर के महीने में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के पास दो कबीलों के कुछ लोग आए। एक कबीले का नाम था अज़ल, क्या नाम? अज़ल। और दूसरे का नाम था कारा, क्या नाम? कारा। ये दो कबीलों के लोग अल्लाह के नबी के पास आए और क्या कहा? अब इनके जुमले सुनिएगा। अल्लाह के नबी के पास मदीना आने के बाद इन्होंने कहा कि हुजूर हमारे शहर के अंदर बहुत सारे लोगों ने इस्लाम कबूल कर लिया लेकिन कोई तालीम देने वाला वहां नहीं है, आप अपने सहाबा में से कुछ हजरात को वहां तालीम के लिए रवाना फरमा दें। तालीम के लिए वहां बंदे चाहिए जो लोगों को दीन सिखाए। आप अपने सहाबा की जमात को रवाना फरमा दीजिए। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने सहाबाए किराम में से 10 सहाबा को वहां के लिए मुंतखब फरमा दिया। कितने सहाबा? 10 सहाबा जा रहे। संचार हिजरी का वाक्य, बड़ा दर्दनाक वाक्य। ये 10 बंदे यहां से गए हैं, इनका जो जिम्मेदार है उनका नाम है हजरत आसिम। क्या नाम? हजरत आसिम। ये इनके जिम्मेदार है 10 बंदों के। अब ये जा रहे, एक जगह आती है, उस जगह का नाम था रजीर। क्या नाम? रजीर। ये नाम लेते रहा करें ताकि हमारा जो नींद का खुमार है वो जरा दूर होता रहे। क्या नाम बताया जगह का? रजीर। तो ये रजीर है जगह, उस जगह पे पहुंच गए, यानी वो कबीले वाले जो आए थे लेने वो भी साथ हैं और ये 10 सहाबा जो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के थे ये भी साथ में, ये पूरा काफिला मकाम रजीर तक जाकर के पहुंच गए। अब क्या होता है मकाम रजीर में? होता ये है कि ये जो लोग आए थे अल्लाह
अल्लाह के नबी के पास और इन दस को ले जा रहे थे, इन लोगों ने गद्दारी कर दी, इन हजरात ने गद्दारी कर दी। और क्या किया, इन्होंने बाकायदा एक जमात से पहले ही बात करके रख रखी थी कि हम जा रहे हैं, वापस आएंगे, हमारे साथ हुजूर के सहाबा होंगे, तुमने उन पे हमला करना और उन्हें खत्म कर दे, हम नहीं करेंगे ताकि हमारे से इनकी लड़ाइयां ना शुरू हो जाए, दूसरों के हवाले कर रखे। मकामे रजिया के अंदर जब पहुंचे, वहां पर इन लोगों ने जिससे बात कर रखी थी उन्हें इशारा कर दिया कि हम ले आए हैं दीने लाना था, ये दस बंदे तुम इन्हें खत्म कर दो। मकाम रजियों में इन दस बंदों को निपटाने के लिए और मुकाबले के लिए जो जमात आई है उसकी तादाद सुन के ही बंदे का दिमाग घूम जाता है, उनकी तादाद थी 200। कितने बंदे? 200। कितनों के लिए आए हैं? 10 के लिए। यानी वो खुद हिसाब लगा के चल रहे कि एक बंदे पे 20 पड़ेंगे, 200 आ गए और इनका पीछा किया। मुसलमानों को पता लग गया कि ये जो आए थे गद्दार थे और अभी इनसे इन्होंने हमारे पीछे लगा लिया है, जाहिर सी बात है 10 और 200 का तो कोई एकदम से मुकाबला है नहीं, और ये बेचारे कहीं जंग के लिए तो निकले नहीं थे, ये तो तालीम देने जा रहे थे, पढ़ाने के लिए जा रहे थे, ये क्या हथियार लेकर आए। लेकिन जब इन्होंने देखा कि हम पे हमला हुआ है तो ये सारे ने एक टीले के ऊपर चढ़ गए कि पहले अपने आप को बचा लो उसके बाद देखते हैं कि क्या कर गया, टीले के ऊपर चढ़ गए। ये जो थे नीचे 200, इनमें से 100 लोग तो तीर मारने वाले थे, उन्होंने कहा इन 10 से, कहने लगे कि नीचे आ जाओ, अगर तुम नीचे आ गए तो हम तुम्हें अमन दे देंगे, यानी तुम्हें कत्ल नहीं करेंगे, तुम हमारे अमन में नीचे आ जाओ, ऊपर मत रहो। इन 200 ने उन्हें यह पैगाम दिया जो 10 ऊपर टीले पर थे। तो जो इनके जिम्मेदार थे हजरत आसिम रदियल्लाहु ताला अन्हु, उन्होंने साफ कहा, कहने लगे कि खुदा की कसम मैं किसी काफिर की पनाह में आने को गवारा नहीं करता, तुम्हारी पनाह में उतरेंगे नीचे, फरमाए मैं इसको गवारा नहीं करता, फरमाए लड़ो जितना लड़े और जब तक हम मुकाबला कर सकते करेंगे, उसके बाद अल्लाह के रवाना, कोई हरज नहीं। आसिम रदी अल्लाह चुनाचे जब ये बात कही तो उसके बाद तो क्या होना था वो आप भी सारे जानते हैं, अंदाजा ही है और उन्हें भी अंदाजा था कि हम कितनी देर टिक सकते। उसके बाद हजरत आसिम रदी अल्लाह ने दुआ फरमाई है और कैसा जुमला उस वक्त में कहा, अल्लाह अकबर, ये सहाबा की जमात बड़ी पाकीजा जमात, अपने हाथ उठाए और हाथ उठाने के बाद कहा, अल्लाह से खिताब किया और कहा, ए अल्लाह, अब हम तो मुकाबला करने जा रहे हैं और हम नहीं बचने, लेकिन बस अल्लाह तुझसे इतनी दरख्वास्त है कि हमारे इस हाल की खबर हमारे नबी को पहुंचा दे कि हमारा क्या होगा, हमारी इत्तला हमारे नबी को पहुंचा दे। सिर्फ इतनी दुआ की हजरत आसिम ने और मुकाबला शुरू कर दिया। मुसलमानों ने बाकायदा इन हजरात ने मुकाबला किया, इनमें हजरत आसिम ये भी शहीद हो गए और कुल मिला के 7 बंदे वहीं खत्म हो गए। कितने? 7 वहीं खत्म। बचे कितने? 3। सिर्फ 3 बाकी। अब जो ये 3 बचे, हजरत आसिम और उनके साथ जो 7 बंदे कत्ल हुए, शहीद हुए, ये खबर जब मक्का में कुरैश को पहुंची ना तो उनके तो कलेजे को ठंडक मिल गई। उन्होंने कहा कि भाई आसिम का जो बदन है ना, जो लाश है,
उस लाश के टुकड़े काट के लाओ, हम तसल्ली करना चाहती कि वाकई आसिम मरा है या नहीं मरा, उसकी लाश का टुकड़ा लेकर आओ ताकि हम देख के तसल्ली करें कि हाँ वाकई मर गए। वजह क्या थी आसिम भी इतने नाराज होने की मक्का वालों की? वजह यह थी कि बदर के मैदान में काफिरों के एक बड़े सरदार को हजरत आसिम ने कत्ल किया था, बुरी तरह मारा, गुस्सा थे ये सारे। कहा कि आज ये मारा गया, इसकी लाश का टुकड़ा लाओ ताकि देख करके हमें सुकून आ जाए कि हम नहीं मर गए। अभी एक जमात यहां से जाती है, उनके बदन का टुकड़ा लेने के लिए लाश पड़ी हुई है, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत का कुदरत का मामला देखें, अल्लाह ने इस शहीद की बेहुर्मती को गवारा न किया। क्या मामला होता है वहां पे? अल्लाह ने वहां पर ना जंबूर भेज दी। जंबूर, क्या लफ्ज बोला? जंबूर। अब ये क्या होती है जंबूर? अब मैं तो अपनी जबान में इसको जो कुछ है उर्दू के अंदर वो हम समझते हैं, लेकिन बहरहाल हर इलाके के अंदर इसकी ताबीर अलग होगी। आपने देखा होगा एक मक्खी पीली वाली जो डंक मारती है, वो अरबी में उसे कहा जाता है जंबूर। क्या बोलते हैं? जंबूर। अब यहां का मुझे पता नहीं था, तो मैंने असर के बाद यही मोहल्ले के एक साहब मेरे पास बैठे हुए थे, मैंने उनसे कहा, मैंने कहा भाई वो जो डंग मारती है ना उसको क्या कहते हैं, उसका तारुफ मुझे कराओ। उन्होंने जो तारुफ कराया वो मैंने लिख लिया, जरा वो सुन लीजिए। क्या ये बताया कि दो लफ्ज बोले जाते, एक तो ततैया और एक भिरंड। ये बड़ा मुझे खतरनाक सा लफ्ज लगा, ये आज पहली मरतबा हमारे कानों से टकराया, धिरंड, भयंकर सा लफ्ज है। ये तो डंग ना भी मारे तब भी डंग का जर हो रहा है। कह रहे एक लफ्ज ततैया और एक भिरंड। मैंने कहा दोनों में फर्क क्या होता है? जो फर्क उन्होंने बताया वो ये बताया कि ततैया बोला जाता है उसको जो थोड़ी मोटी वाली सी होती है, और जो थोड़ी पतली सी होती है उसे भिरंड बोला जाता है। तो ये बहरहाल अब हो सकता है यहां कुछ और हो, और जगह कुछ और हो, और जगह कुछ और बोलते हो, लेकिन बहरहाल असल जो इसका लफ्ज है ना, जो ये डंक मारती है चाहे वो छोटी है चाहे वो बड़ी है, उसे उर्दू के अंदर बोला जाता है असल लफ्ज है भीड़। क्या लफ्ज है? भीड़। असल जो लफ्ज है ना उर्दू में बस इतना है, भीड़। अब उसको हमारे यहां लोगों ने बना दिया, किसी ने भिरंड बना दिया, किसी ने कुछ बना दिया, किसी ने कुछ बना दिया। बहरहाल असल ये लफ्ज है, जो भी है अल्लाह ने इनकी पूरी जमात को भेज दिया कि जाकर के इनकी हिफाजत करो। ये वहां पर आ गए। भाई समझ में आ गए ना सबको क्या चीज आई है? तो ये आई है, जो भी आई है वो आप समझ। अब इससे ज्यादा मैं क्या वजाहत करूं? इलाके इलाके का फर्क होता है। तो बहरहाल वो वहां पे पहुंच गई सारी की सारी, और उन्होंने आकर के क्या किया, पूरा झुंड आया और लाश जो हजरत आसिम की पड़ी थी ना उसको पूरा छुपा लिया, उसको पूरा छुपा लिया। और पूरा का पूरा छुपाने के बाद में जो कुफार वो लाश का टुकड़ा काटने आए थे वो हाथ तक नहीं लगा पाए, पूरा उसे कवर कर रखा है। और एक हदीस के अंदर तो यहां तक आता है कि उन्होंने इनके डंक मारने भी शुरू कर दिए, इन पे हमला कर दिया जैसे ये कुफार वहां पे उसके करीब पहुंचे। तो कुछ ने तो लाश को छुपाया और कुछ ने इनके ऊपर हमला किया, और बजाय इसके कि ये वहां से बदन का टुकड़ा काट के ले जाते, अपने बदन ही को इजाफे के साथ वापस लेके चले गए। जाहिर सी बात है इजाफा हो गया होगा, हर जगह से सूजे सूजे वापस हो गए। हजरत आसिम की लाश को टच भी
کی غرض ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے بارے میں آتا ہے جب ان کے سامنے حضرت عاصم کا ذکر آتا تو حضرت عمر فرماتے کہ اللہ اپنے نیک بندوں کی زندگی میں بھی حفاظت فرماتا ہے اور مرنے کے بعد بھی حفاظت فرماتا ہے۔ اس انداز کے اندر وہاں پر ان کا معاملہ ہوا اور حضرت عاصم اپنے ساتھ آدمیوں کے ساتھ میں وہاں شہید ہو گئے اور تین وہاں پہ زندہ باقی بچ گئے۔ کون کون تین بچے ہیں وہاں پر؟ ان تین میں جو وہاں پہ باقی بچے ہیں، ایک صحابی کا نام ہے حضرت خبیب۔ کیا نام؟ خبیب۔ دوسرے کا نام ہے حضرت زید۔ کیا نام؟ حضرت زید۔ اور ایک تیسرے صحابی اور تھے جو وہاں باقی بچے۔ تین کے نام صراحتاً ملتے ہیں، دو کے نام موجود ہیں، کل ملا کے یہ تین لوگ تھے۔ ایک خبیب رضی اللہ عنہ، دوسرے حضرت زید رضی اللہ عنہ، اور تیسرے کون صحابی؟ تین باقی بچے۔ کل گئے کتنے تھے یہ؟ دس افراد۔ اور لڑے کتنے تھے ان سے؟ 200 آدمیوں کا مقابلہ تھا، اس میں ان میں سے 7 آدمی تو شہید ہو گئے اور 3 وہاں پہ باقی بچے۔ کفار نے ان سے وعدہ کیا کہ آپ اوپر سے نیچے اتر آؤ، ہم آپ کو نہیں ماریں گے۔ انہوں نے کہا کہ اب تو چاہے رہیں یا نیچے اترے، معاملہ تو برابر ہے، لاؤ ذرا اتر کے دیکھتے ہیں کہ کیا مرحلہ پیش آتا ہے۔ یہ حضرات اوپر سے نیچے آ گئے۔ اللہ، نیچے آنا تھا، کافروں نے ان کے ہاتھ اور پیروں کو باندھ دیا اور انہیں اپنے ساتھ واپس لے جانے کی تیاری کرنے لگے۔ انہیں اپنے ساتھ واپس لے جا رہے، کوشش کی واپس لے جانے کی۔ تینوں نے جانے سے انکار کیا اور پورا زور لگایا کہ جو ہو رہا ہے وہ فیصلہ یہی ہو جائے، کیا فائدہ ایسے لے جا کے جنہیں کیا حال کرتے پھریں گے۔ لیکن جب زیادہ معاملہ بڑھا، انہیں کافروں کو غصہ آیا، تو جو ان میں تیسرے صحابی تھے وہیں پر ان کو بھی شہید کر دیا، وہ بھی بیچارے شہید ہو گئے۔ کل 8 ختم، بچے صرف 2۔ نمبر 1 حضرت خبیب رضی اللہ عنہ اور نمبر 2 حضرت زید رضی اللہ عنہ، یہ 2 صحابہ کرام باقی رہے، باقی 8 ختم ہو گئے۔ 7 تو اوپر ہی ختم ہو گئے اور 1 اترنے کے بعد وہاں پر ختم ہوئے۔ اس کے بعد ان 2 کو انہوں نے باندھ کر کے لے کر کے آئے اور لانے کے بعد میں ان دونوں کو غلام بنا کر کے مکہ کے کافروں کے ہاتھ بیچ دیا۔ خبیب اور زید دونوں کو بیچ دیا۔ لیکن بیچا کیا ہے؟ اللہ اکبر۔ صحابہ کی زندگی ہم سب کے لیے قدم قدم پہ رہبری کا ذریعہ ہے۔ انہوں نے بیچا ان دونوں کو لا کر کے، لیکن آگے جو ریزلٹ ہوا ہے وہ سننے کے لائق ہے۔ انہوں نے بیچ دیا۔ بیچنے کے بعد میں حضرت خبیب رضی اللہ عنہ کو خریدا ہے حارث، ایک کافر تھا، اس کے بیٹوں نے۔ کس کے بیٹوں نے؟ حارث کے بیٹوں نے۔ یہ حارث کون تھا؟ بدر کے میدان میں حارث جو تھا کافر، اس کو حضرت خبیب نے قتل کیا تھا۔ آج جب خبیب باندھ کر کے لائے گئے تو حارث کے بیٹوں نے کہا انہیں تو ہمارے حوالے کر دو، ہمیں ان سے اپنے باپ کا بدلہ لینا۔ انہیں خرید لیا خبیب کو اور اب اپنے پاس لے کر کے آگئے اور وہاں پر انہیں باندھ کے رکھا۔ ان کے بارے میں آتا ہے پہلے تو قید رکھا کئی دن تک اور اس کے بعد انہوں نے ارادہ کیا کہ اب ان کو خبیب کو قتل کر دینا چاہیے۔ پہلے ستایا، قید رکھا، اور جب کافی دن گزر گئے دل کو قرار سا آیا تو اب قتل کرنے کا ارادہ کیا۔ حضرت خبیب کو پتہ لگا کہ اب مجھے قتل کر دیا جائے گا۔ اللہ اکبر، اللہ کے پاس دربار میں جانے کی حاضری کے لیے باقاعدہ تیاریاں کرنی شروع کر دی۔ تیاریاں کر رہے، کیا کیا؟ وہ جو کافر تھا جس کے گھر میں تھے، اس کے بارے میں آتا ہے کہ حضرت خبیب نے اس کی بیٹی تھی، اس کی بیٹی سے کہا کہ بیٹی ذرا مجھے ایک استورہ لا کے دے۔
उस्तुरा मंगाया। क्यों उस्तुरा मंगाया? उस्तुरा इसलिए मंगाना चाहा कि अब अल्लाह के दरबार में हाजिरी का वक्त है, बदन को साफ सुथरा करके, पाक साफ होकर अपने रब के दरबार में हाजिर होना चाहिए, अल्लाह के यहां जाने की तैयारी कर रहा है। आप अंदाजा लगाएं, इस स्टेज के ऊपर के कल को तुम्हें मार दिया जाएगा, कत्ल कर दिया जाएगा, कोई हाय वाय नहीं, कुछ नहीं, सिर्फ इतना कि अल्लाह के दरबार में मैं सलीके से हाजिर हूं। उस्तुरा मंगाया, बेटी ने उस्तुरा लाके दे दिया, उस काफिर से तो कहा नहीं, वो तो मानता नहीं, उस बच्ची ने लाके दे दिया, ले लिया उससे उस्तुरा। उस बेटी की एक छोटी सी बच्ची थी, उस काफिर की तो ये बेटी थी और इस बेटी की एक छोटी बच्ची थी। वो बच्ची क्या हुई, वो खेल रही थी और वो तो मां उनकी उस्तुरा लेके चली गई। थोड़ी देर बाद जब वापस आई तो क्या नजारा देखा, वो जो छोटी सी मासूम बच्ची थी वो हजरत खुबैब की गोद के अंदर बैठी है और एक हाथ में हजरत खुबैब की उस्तुरा, उसके तो पैर कांप गए। क्या मतलब हो गया ऐसे वक्त में? जाहिर सी बात है, वही बात आई ना उसके दिमाग में जो सबके आई थी। उसने कहा कि ये मेरी बेटी को अब खत्म करेगा और इसकी जान लेगा, और यह अगर नहीं जान ली तो ये इसकी वजह से इसको जान से मारने की धमकी देके यहां से बच के भागे, ये आगे मत बढ़ना वरना खत्म कर दूंगा, कुछ ऐसा होगा। जब हजरत खुबैब ने देखा बेचारी खड़ी कांप रही है, वो सोच रही है मैंने क्या गलती कर दी, से उस सूरा देखे, फरमाया कि बेटा डर ना मत, हजरत खुबैब कह रहे बेटा घबरा ना मत, तुम्हें डरने की कोई जरूरत नहीं है और घबराने की कोई जरूरत नहीं है। हजरत खुबैब ने कहा बेटी मैं इस बच्ची को कभी कत्ल नहीं कर सकता, ये हमारे मजहब की तालीम नहीं, हमें तो हमारे नबी ने औरतों पे जंग के दौरान भी हाथ उठाने से मना किया है, बच्चों को कत्ल करने से मना किया है, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का नाम लेवा आखिरी वक्त में अपनी जान बचाने के लिए पैगंबर के हुक्म को नहीं तोड़ सकता, तुझे घबराने की जरूरत नहीं है। वो लड़की कहती है कि ऐसा कैदी मैंने जिंदगी में पहली बार देखा है। ही वाकई हैरत की बात है, आप खुद सोचे अगर कोई किसी के घर में कैद है और हाथ में उस्तुरा है, चाकू है, छुरी, और बच्चा उसकी गोद में बैठा है, बंदा कौन होगा जो उसका फायदा नहीं उठाएगा? लेकिन नबी की तालीम नहीं, जहां ऑर्डर हो नबी का, जहां हुक्म हो पैगंबर का, फिर तो कुछ नहीं देखना, लेकिन जहां खिलाफ हो नबी के हुक्म के वहां पर कदम आगे नहीं बढ़ाना, यही तो सहाबा की शान। अगर हुक्म है पैगंबर का तो दुनिया की ताकत इनका कदम आगे बढ़ने से रोक नहीं सकती, और अगर हुक्म नहीं है पैगंबर का तो सारी दुनिया मिलकर कदम आगे नहीं बढ़ा सकती। यही शान थी सहाबा की, अपने जज्बात नहीं पैगंबर की इत्तिबा को आगे रखते थे। हमारे यहां यही गलती होती, ये मामला था। अब हजरत खुबैब रजी अल्लाह अन्हु ने उसे छोड़ दिया और उस बच्ची को उसकी मां के हवाले किया। वो बार बार बाद में कहती मैंने खुबैब जैसा कैदी नहीं देखा, और एक मर्तबा कहने लगी कि एक बार तो हद हो गई, हजरत खुबैब रस्सियों में बंधे हुए थे, पैरों में भी रस्सियां, हाथ भी बंधे हुए, और ये हाथ यहां पर मुंह पर बांध रखे थे। कहती है कि मैं वहां गई खुबैब के कमरे के पास तो मैंने देखा हजरत खुबैब के हाथ में ताजा अंगूरों का गुच्छा है और बड़े आराम से उसे खा रहे, ताजा अंगूर का गुच्छा है और हजरत खुबैब उसी हालत में वहां पे खा रहे। कहा हमने किसी ने दिया नहीं,
और इस हालत में ये बंदा हिल नहीं सकता, ये लाता कहां से? ये रिस्क था जो अल्लाह ने उस कैद में गैब से अता फरमाया। ताजा अंगूर का गुच्छा उस कैफियत में अल्लाह ने हाथ में पहुंचाया। अल्लाह ऐसे देता है, कुर्बानियां जाए नहीं जाती और जालिम के जुल्म का हिसाब पूरा होके रहता। इस वक्त चाहे दुनिया इसराइल को कितना ही सुपर पावर समझ रही हो, कितना ही ये जुल्म डाल रहा हो, लेकिन इंशाअल्लाह वो दिन आएगा, दुनिया देखेगी कि जालिम का अंजाम क्या होता है। होगा इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला के यहां हिसाब बराबर जरूर होता है। जो ये जाने वाले हैं, ये यहां तो इनकी तकलीफें बेइंतहा हैं, लेकिन अल्लाह की जात से पूरी उम्मीद है सांस बंद होने के बाद इंशाअल्लाह इन्हें किसी तकलीफ का सामना नहीं करना पड़ेगा। सारी मंजिलें आसान है। कुरान ने साफ कहा, वला तकूलू लिमन युक्तलु फी सबीलिल्लाहि अमवाता। कुरान ने कहा, खबरदार जो अल्लाह के लिए खत्म हो गया उसे तुम मुर्दा अपनी जबान से हरगिज मत कहना। मर गया ये क्या मतलब? आज ये जुमला कहा कहना कि फिलिस्तीनी मारे जा रहे, ये कोई जुमला नहीं है। ये कहिए फिलिस्तीनी शहीद हो रहे। शहीद में और मरने में फर्क है। कुरान ने कहा शहीद कभी मरता नहीं, बल अहयाउन इंद रब्बिहिम युरज़कून। कुरान ने कहा ये जिंदा है, अल्लाह के पास इन्हें बाकायदा रिज़्क मिलता है, खाते हैं पीते हैं मजे करते हैं। तुम इनकी जिंदगी को समझ भी नहीं सकते। अल्लाह इन्हें जो वहां के मजे देता वो इनका मुआमला है। बहरहाल लेकिन आजमाइश तो आजमाइश है, इस आजमाइश से गुजर जाना यह भी कोई आसान बात नहीं है जिससे वो हजरत गुजर। हजरत खुबैब रदी अल्लाह तआला के बारे में आता है, इन्हें कत्ल करने के लिए लेकर के बले और निकाला इन्हें के चलो कत्ल करेंगे। जब ले जाने लगे और सामने दिखा कि अब मुझे तख्ते पे रख के टुकड़े कर दिया जाएगा, हजरत खुबैब रदी अल्लाह अनु से पूछा गया कोई आपकी ख्वाहिश? हजरत ने फरमाया मुझे दो रकात नमाज पढ़ने का मौका दे दिया। दो रकात नमाज पढ़ी, सलाम फेरा और उसके बाद तख्तेदार की तरफ खुद से बढ़ गए। और उस वक्त एक तारीखी जुमला हजरत खुबैब ने फरमाया, कहा कि जालिमो अगर ये डर ना होता कि मेरी नमाज को तुम मेरे डर के ऊपर, मेरा मतलब डर का निकालोगे, तो आज मैं और नमाज पढ़ता, लेकिन मुझे डर है कि अगर मैंने ज्यादा नमाज पढ़ी तो तुम ये कहने लगोगे कि मोहम्मद का दीवाना मौत के डर से नमाजें पढ़ रहा है। मैं हुजूर की सहाबा पे आंच नहीं आने देना चाहता, दो रकत पढ़ के और आते। और हजरत को शहीद कर दिया गया। हजरत खुबैब रदी अल्लाह ताला अन्हु इस दुनिया से रुखसत हो गए। ये पहले शख्स हैं, अव्वलुमन, ये पहले वो शख्स हैं जिन्होंने कत्ल से पहले दो रकात नमाज पढ़ने का तरीका जारी किया। उसके बाद बहुत सारे लोगों का ये मामला रहा कि मरने से पहले दो रकात नमाज पढ़ी, लेकिन इनका ये सबसे पहला वाकया था। इससे पहले ये वाकया कभी पेश नहीं आया था। ये पहला वाकया हजरत खुबैब का कि पहला वो शख्स जिसने मौत से पहले अपनी दो रकात नमाज की ख्वाहिश जाहिर की वो हजरत खुबैब रदी अल्लाह अन्हु शहीद हो गए, रुखसत हो गए। लेकिन जाते जाते हजरत खुबैब रदी अल्लाह तआला अन्हु, अजीब व गरीब मामला और अजीब व गरीब इनके जुमले थे। हजरत खुबैब जिस वक्त में मौत का वक्त आया उस वक्त में इन्होंने कुछ अशआर कहे, कुछ जुमले अपनी जबान से निकाले। क्या जुमले थे? अल्लाह से दुआ की कि ए अल्लाह इनको एक एक करके इनसे इंतकाम लेना। ये जो आज ये अहवाल कर रहे हैं ना, ए अल्लाह इनसे एक एक करके इंतकाम लेना। और फिर अशार पढ़े, क्या? फलस्तु उबाली हीना उक्तलु मुस्लिमा। फरमाया
अगर अल्लाह मुझे शहादत इस्लाम पे अता फरमा दे तो मुझे फिकर करने की कोई जरूरत नहीं है, मैं बिल्कुल मुतमईन हूं अगर अल्लाह मुझे इस्लाम पे शहादत अता फरमा। और आगे हजरत खुबैब ने फरमाया अला अय्य शिक्किन काना लिल्लाही मसराई, फरमाया मुझे कोई फिकर करने की बात नहीं है कि कत्ल होने के बाद मैं किस करवट गिरूंगा, मुझे कोई मतलब नहीं, क्योंकि बकरी को जब जीबा कर दिया जाता है उसके बाद चाहे उसको उल्टा टांग दो, चाहे दाईं तरफ गिरा दो या बाईं तरफ गिरा दो, उसे कुछ नहीं पता होता। फरमाया मैं खत्म हो जाऊंगा, फिर मैं इधर गिरूं या इधर गिरूं मुझे नहीं पता, लेकिन बस मुझे खुशी इस बात की है कि मेरा आखिरी वक्त अल्लाह ने इस्लाम पे अता फरमा। हजरत खुबैब रजी अल्लाह ये रुखसत हो गए, उन 10 में से 9 रवाना हो गए, आखिरी बचे कौन, हजरत जैद। इनका क्या हुआ, हजरत जैद रज़ियल्लाहु अन्हु को खरीदा सफवान इब्ने उमैया ने, उसने कहा इन्हें मेरे हाथ बेचो। और क्यों बेचा, क्यों खरीदा सफवान इब्ने उमैया ने, असल में उमैया जो सफवान का बाप था बदर के मैदान में हजरत जैद ने उसको खत्म किया, उसने कहा मैंने इनसे बदला लेना, इनसे बदला लेना। उसने इन्हें खरीदा और खरीदने के बाद उसने ऐलान कराया कि फुला दिन और फुला तारीख को फुला वक्त फुला जगह पे जैद इब्ने दसीना रदी अल्लाह अन्हु इनको फांसी दी जाएगी, पूरे में ऐलान और पूरे में इत्तला। और जब वो वक्त आया, बड़े हसीन और जमील थे, बड़े खूबसूरत थे हजरत जैद रज़ियल्लाहु ताला, इतना खूबसूरत नौजवान ऐसी जवानी के आलम में फांसी के फंदे के ऊपर जब पहुंचा, जो मखलूक वहां खड़ी थी चाहे वो कुफार थे दिल हिल गए उनके, दिल हिल गए। और हजरत जैद रज़ियल्लाहु अन्हु को वहां पे खड़ा किया गया, और खड़ा करने के बाद में अबू सुफियान था, अबू सुफियान आया और उसने आने के बाद में एक अजीब जुमला कहा, वो क्या बोला, ये आवाज को क्या बोला, अब ऐसा करते हैं कि इस वाकये को इंशाल्लाह आइंदा हफ्ते पूरा करेंगे, आखिर वक्त के इनको जो कैफियत है हज़रत ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की, और अब दुआ करके मजलिस को मुकम्मल कर लेते हैं। नीचे जाकर के कोई साहब ख़वातीन को इत्तला कर दें, बता दें कि माइक ख़राब हो गया, मजलिस मौकूफ़ हो गई है, इंशाल्लाह आइंदा हफ्ते आगे के बातें बयान की जाएंगी। कोई एक नीचे जाकर के ज़रा इत्तला कराओ, बुलंद आवाज़ से कह देना कि आइंदा हफ्ते पूरा करेंगे इंशाअल्लाह, माइक ख़राब है।